नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवेन सरस्वतीं व्यासं ततो जयामुदीरयेत् मोकं करोति वाचालं पंगुं लंघयति गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं श्रीशुक उवाच इति गोप्यः प्रगायन्त्यः प्रणपन्त्यश्च चित्रधाः रुरुदुः सुस्मरम राजन कृष्ण दर्शन लालसाओ तासम आविरसित शौरी स्मयमान मुखाम्बुजम् तासम आविरसित शौरी स्मयमान मुखाम्बुजः पीताम्बरधरः स्रग्वी साक्षात् मनमथ मनमथ कृष्ण विरहिणी ब्रजगणितागण करुण कंठरे बहुरोदन कले रुरुदुस्म सुस्मरम अंतकरण समस्त भाव प्रीति उद्गार कले कृष्ण का उद्देश्य रे शिवदेव गोस्वामी कहते महाराज परीक्षित है कृष्ण दर्शन लालसा कौन थिला तांको अंतकरण रे इच्छा कृष्ण दर्शन लालसा केमिति के देखि पकेबु से अपूर्व अंबुज बदन मंडल रास मंडल मध्यरु अंतरहित हो जाइछन्ति श्रीकृष्ण गोपांगना मानंकु परित्याग करी गभीर अरण्य मध्यरे वृंदावनर कुंज कानन घंच निघंच गभीर निशिथिनी अवश्य चंद्रालोक विच्छुरित धवलित वृंदावन तथापि तन्मध्यरे वृक्षर छायारे लताकुंजर छायारे श्याम श्री अंग मिशि जाउचित खोजी पाइले नहीं जमुना कूलरे बसि करुण कंठरे विलाप कले बहुत विलाप बहुत आम आलोचना कले परिशेषरे से अंतकरण अद्भुत बाणी अद्भुत भाव अनिर्वचनीय प्रीति श्रीकृष्ण सुखार्थे सर्वस्व त्यागिनी ब्रजवनिता मानंकर ब्रजवनिता मानंकर निज सुखर लेश मात्र भावना नहीं आत्मसुख संपूर्ण भाव विवर्जित जो मैंने केवल कृष्ण कृष्ण तत् सुखार्थे यही देह कहलु आमी कृष्ण समर्पण यही तार धन तार संभोग साधन कृष्ण सुख हेतु करे स्व अंग मार्जन निज देह को सजाती कृष्ण को सुखी करने प्रेम राज्यर भगवत सेवा राज्यर अंतिम परिणति गोपी प्रेम गोपी भाव
ଯାହା ଯାହା କିଛି ସବୁ ଉଦ୍ଗାର କଲା ପରେ ଅନ୍ତର୍ହିତ ହୋଇଥିବା କୃଷ୍ଣ ଗୋପାଙ୍ଗନାମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଆସି ପ୍ରବେଶ କଲେ। ତା ସାଙ୍ଗ ଆବିରାସିତ ଶୌରୀ, ଶୌରୀ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଆବିର୍ଭାବ ହେଲେ ଗୋପୀମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଦେଖାଦେଲେ। କେତେବେଳେ? ଯେତେବେଳେ ପ୍ରାୟଶଃ ବ୍ରଜାଙ୍ଗନାଗନ ବିଗତ ପ୍ରାଣ ପ୍ରାଣ ଅଛି ସତ, କିନ୍ତୁ ନଥିଲା ଭଳିଆ ଅନ୍ତିମ ଅବସ୍ଥାରେ ଏପରି ଏକ ପରିସ୍ଥିତି ଆସେ। ପ୍ରାଣ କିଞ୍ଚିତ ଥାଏ ସତ, କିନ୍ତୁ ନଥିବା ସାଥିରେ ସମାନ, କୌଣସି ଇନ୍ଦ୍ରିୟ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁନାହାନ୍ତି, ଅଙ୍ଗ ପ୍ରତ୍ୟଙ୍ଗ ସ୍ଥାଣୁ ହୋଇଯାଇଛି, ଶୀତଳୀଭୂତ ହେବାକୁ ଯାଉଛି। ପ୍ରାଣ ଅଛି ଜଣାପଡ଼ୁଛି ଭିତରେ, କିନ୍ତୁ ପ୍ରାଣର ପ୍ରକ୍ରିୟା କିଛି ନାହିଁ। ମୂର୍ଚ୍ଛିତ ତୁଲ୍ୟ, ସଂଜ୍ଞାହୀନ ତୁଲ୍ୟ, ଅଚେତ ଅବସ୍ଥାରେ ଯେତେବେଳେ ପଡ଼ିଛନ୍ତି, ଭଗବାନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଆସି ପହଞ୍ଚିଗଲେ ସେମାନଙ୍କ ଭିତରେ। ତା ସାଙ୍ଗ ଆବିରାସିତ ଶୌରୀ, କେମିତି ଆସିଲେ? ସୁନ୍ଦର ମୁହଁରେ ଗୋଟିଏ ବିଚିତ୍ର ହାସ ରେଖା ଲାଗିଛି, ଏମିତି ହସ ଆଉ କେତେବେଳେ ଦେଖାଯାଉନଥିଲା। ଏ ହସ ଚେଷ୍ଟା କରି ଜଣେ ହସିପାରିବନି, ସ୍ୱତଃ ଅଧର ବିସ୍ଫାରିତ ହେଇନି, ଦଶନାବଳୀ ଦୃଷ୍ଟ ହଉନି, ଶୃକଣୀ କିଞ୍ଚିତ ଲମ୍ବିତ ହେଇଛି, ଗୋଟିଏ ଅଦ୍ଭୁତ ହସ ଯାହାକୁ ସ୍ମୟମାନ ମୁଖାମ୍ବୁଜ, ଫୁଟୁଥିଲେ ମଧ୍ୟ ନ ଫୁଟିଥିଲା ଭଳିଆ ହାସ ଜଣାପଡ଼ୁଛି। ହାସ ଟିକେ ବାହାରିବ ବାହାରିବ ହଉଛି, ବାହାରିନି। ଯେପରି ପୂର୍ବ ଦିଗରେ ସୂର୍ଯ୍ୟଙ୍କ ଉଦୟ ପୂର୍ବରୁ ଅରୁଣୋଦୟ ହୁଏ, ସୂର୍ଯ୍ୟ ଦୋଷୀ ନଥାନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ରକତିମ ଆଭାରୁ ଅନୁଭବ ହୁଏ ଏଇ ଜାଗାରୁ ସୂର୍ଯ୍ୟ ବାହାରି ପଡ଼ିବେ, ଏଇଠି ସୂର୍ଯ୍ୟ ଅଛନ୍ତି, ଏଇ ତଳକୁ ଅଛନ୍ତି, ଏଇକ୍ଷଣି ବାହାରି ପଡ଼ିବେ ଏଇ ସ୍ଥାନରୁ। ତଦ୍ରୁପ ଏଇ ହସକୁ ଦେଖି ଶ୍ୟାମ ସୁନ୍ଦରଙ୍କର ମନେ ହେଉଛି, ଗୋପାଙ୍ଗନାମାନେ ଅନୁଭବ କରୁଛନ୍ତି, ହସଟି ଅଛି ବାହାରି ଆସୁଛି, ଏଇକ୍ଷଣି ବାହାରିଯିବ, କିନ୍ତୁ ବାହାରୁ ନାହିଁ। ଏଭଳିଆ ଏକ ଅବସ୍ଥା ସ୍ମୟମାନ ମୁଖାମ୍ବୁଜ, କାହିଁକି ନାରେ ମୁଁ ତୁମ ଉପରେ ରାଗିନି, ମୁଁ ତୁମକୁ ପରିତ୍ୟାଗ କରିନି, ଟିକେ ମଜା କରୁଥିଲି ନା, ଟିକେ ପରିହାସ କରୁଥିଲି। ସଖୀଗଣ ଏ ହସ କହିଦଉଛି, ଏଇ ଭାବ ଏଇ ରହସ୍ୟ ସଖୀଗଣ, ପରିହାସ ଶୃଙ୍ଗାରର ଅଙ୍ଗ କି ତୁମେ ଜାଣ ନା ପ୍ରିୟସୀ ଗଣ, ପରିହାସ ନଥିଲେ ଶୃଙ୍ଗାର କି ପରିପୁଷ୍ଟ ହୁଏ? ହାସ ବିହୀନ ପରିହାସ ବିହୀନ ଶୃଙ୍ଗାର ଉପଭୋଗ୍ୟ ହୁଏ ନା। ମୁଁ ତୁମକୁ ଟିକେ ଉପହାସ କରୁଥିଲି, ତୁମ ପ୍ରତି ମୋର ବିରାଗ ନାହିଁ, ମୁଁ ତୁମକୁ କେତେ ଭଲ ପାଏ। ଆଉ କଣ କରିଥିଲେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ? କାନ୍ଧରେ ପଡିଥିବା ପୀତ ଉତ୍ତରୀୟ କାଞ୍ଚନ ବର୍ଣ୍ଣର ଉତ୍ତରୀୟ ଗଳାରେ ପକାଇ ଦୁଇ ହାତରେ ଧରିଛନ୍ତି। କାଲି ଆମେ ଏ ଗୋଟିକ ରହସ୍ୟକୁ ନେଇ କେତେ କଥା ଆଲୋଚନା କଲେ, ଆହୁରି ଅଛି। ସୁସ୍ଥ ମନ ସରସ ବୁଦ୍ଧି କୃଷ୍ଣ ଉନ୍ମୁଖୀ ଆତ୍ମାରେ ସେ ଭାବ ଗୁଡ଼ିକ ପ୍ରକାଶ ପାଏ, ଆମ ପାଖରେ ହବନି। ପରିଶେଷରେ ଆମେ କଣ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କଲେ? ଶ୍ୟାମ ହେ, ତୁମେ କାହିଁକି ଦୁଇ ହାତରେ ଧରି ରଖିଛ, ପୀତାମ୍ବରକୁ କାହିଁ ଧରିଛ? କେତେ କଥା କାଲି ଆଲୋଚନା କରିଛି, କିନ୍ତୁ ପ୍ରକୃତରେ କାହିଁକି କୃଷ୍ଣ ଧରିଥିଲେ? ଅତ୍ୟନ୍ତ ସ୍ନେହ କାତର ଅବସ୍ଥାରେ ପ୍ରିୟତମା ଗୋପାଙ୍ଗନାମାନଙ୍କର ମୁଖମଣ୍ଡଳକୁ ଧରି ନୟନର ଅଶ୍ରୁ ପୋଛି ଦେବା ନିମନ୍ତେ ନିଜ ଉତ୍ତରୀୟକୁ ହାତରେ ଧରି ଆସୁଛନ୍ତି କୃଷ୍ଣ।
पीतांबर धरहस्रग्री सग्री पुष्पमाल्यवान गोलारे फुलमाला दोहलुची बनमाला की प्रकार मूर्ति रे आछंती साक्षात मनमथ मनमथ तासं आदिराशित शौरी स्मयमान मुखाम्बुज पीतांबर धरहस्रग्री साक्षात मनमथ मनमथ साक्षात मनमथ मनमथ मूर्ति रे आहा सहजे श्याम श्रीअंग श्याम माधुरी श्याम सौंदर्य श्याम रूप छटा साक्षात लक्ष्मी परा वैकुंठेश्वरी नारायणं को पाणी ग्रहण करी वैकुंठेश्वरी लक्ष्मी से नारायणं कर कृष्ण रूप दर्शन रे एपरी तन्मय ही पड़िले जे सकल वैभव सकल ऐश्वर्य सकल सुख संपद परित्याग करी तपस्विनी हेले अरण्य रे कमला कौन तुमर नहीं जे तुम एत तपस्या करुच कौन तुमर आ कि अभाव अच्छे तुम हाथ रु कणिके संपद झरी पड़ापी कणिके ऐश्वर्य झरी पड़ापी परा कोटि कोटि ब्रह्मा कोटि कोटि शंकर अपेक्षा करंजलि पाति करुण हृदय तुमको आश्रय कर संपत कणिका कृपा कणिका पाइ बोली तुम फेरे कौन अभाव जे तपस्या तो करुच जो मोहन मूर्ति दर्शन रे वैकुंठेश्वरी इंदिरा सकल वैभव त्याग करी तपस्विनी होती एपरी मोहन मादकतामयी आकर्षणकारी हृदय विदीर्णकारी कृष्ण रूप कृष्ण माधुरी कृष्ण सौंदर्य भगवानंकर जिते मूर्ति अछि उग्रतारे जपरि श्री नृसिंह से कृष्ण रमणीय तारे जपरि प्रभु श्रीराम से श्रीकृष्ण रूप माधुरी माधुर्य सौंदर्य रे श्रीकृष्ण रूप से भगवान किंतु तंकर अन्य मूर्ति रे एतिके माधुरी विकिरण होए ना भितरे लुकायित थाए कृष्ण रूप हो गले से माधुरीटा बाहर को छिटिके पड़े से माधुरी रे की बल थाए कृष्ण माधुर्यर एक स्वाभाविक बल कृष्ण आदिनर नारी कराय विहुल कृष्ण माधुर्यर एक स्वाभाविक बल एटा तार स्वाभाविक बल चेष्टा करी से करंदिनि मु विश्व को विमोहन करदेवि चेष्टा करी कृष्ण निजर रूप फुटांदिनि गोपी मैंने जेपर निज बेश को सजाऊंट कृष्ण देखिकी आमको खुशी हे बोली कृष्ण से पर निज रूप को सजाती विश्व देखिकी मत खुशी हो बोली रस पान करू बोली आउ से माधुरीटा से लावण्यटा से सौंदर्यटा से रूप से स्वाभाविक अवस्था सूर्य किरण ताप जेपरी स्वाभाविक सूर्य ताप प्रयोग करती ए अंचल को जारीदेवी बोली स्वाभाविक से कौन करे थे तुम्हें जली पड़ जाऊ मुझे जानूनी हेल्ले मु कौन करी मु तो फिर उदय हमी अस्त हमी मोर तेज तो विकिरण करी मो तेजटा को तो संकुचित कर शक्ति मोर नाई हाँ मेघभग बाहरी जाता अटक दिंता मु कौन करी मो तेज कौन मु बंद करी से तो जी बाहर कथा बाहरी जीव मु कौन तुम पे बोल अधिका ताप प्रयोग करुच जाणीशुण कर तुम्हें जली जाओ बोली मोर पर स्वाभाविक ताप मुझे रोकी पारिनी स्वाभाविक ताप जेपरी सूर्य किरण से जाणीशु करती
हिंसा विद्वेष करती जाड़ीदेवी पड़ीदेवी बोली करती स्वाभाविक कृष्ण माधुर्य एक स्वाभाविक गुण कृष्ण आदि नर नारी कराय विहल कृष्ण माधुर्य एक स्वाभाविक बल से क्या विमोह करे केवल रमणी मान नुहे केवल मुनि ऋषि मान नुहे केवल ब्रह्मा शंकर नुहे केवल सिद्ध नारद चतुष्नादी को नुहे निजे विहुलित हो जाती निज रूप से निजे पगल हो जाती इडे सुंदर रूप मोर अह इडे सुंदर रूप मोर अपरे कलित पूर्व कश्चमत्कारकारी भवति मम गरियान एष माधुर्य पूर अयमहम अपिहंत प्रेक्षम जं लुब्ध चेता सरस समुपभुक्तम काम ए राधिकेव दिने द्वारकारे कृष्ण नगर भ्रमण करने को चाहिए राजकुमार माने मध्य मध्य नगर भ्रमण करती रथरे बसी दारुक रथ सजाड़े सेवक माने कृष्ण को श्रीअंग को सजाड़े राजा तो नुहंती से राजकुमार रूपे ग्रहणीय राजा के उग्रसेन राजकुमार रूपे कृष्ण बलराम गृहित हो पारती जदि राजकुमार नुहति तथापि राजकुमार स्थान अच्छा सेवक मैंने बेश सजेदे पाद ठार मस्तक पर्यंत कृष्ण को मंडन करदे प्रजा मैंने दर्शन करेंगे निज प्रियतम देवता प्राणर प्राण आराध्य वस्तु कृष्ण को देखिबे द्वारकार प्रजा मैंने सुंदर करी सजेई दे मधुर मूर्ति करी दे बड़ा रसमय मूर्ति करी दे से दिन बेश विन्यासटे एपरी ढंग रे सेवक माने करिथिले जे रसमय बेश अनेक प्रकार रो बेश अछि त वीर बेश करुण बेश संपदमय बेश जमी आम जगन्नाथ सुनावेश सुनावेश गोटे बेश बड़ सिंहार बेश गोटे बेश बड़ सिंहार बेशटी सरस बेश रसिकतापूर्ण सुनावेशटी संपदर अधिष्ठाता मोर एक संपत्ति अच्छी नागावेश मु एमती योद्धा ना कि बेशर सब भिन्न भिन्न परिपाटी अच्छे तो बेश भाव उद्गीर्ण करे से दिन बड़ सरस बेश रसिक बेशटे कर दी रसिक बेशटा अधिक हृदय स्पर्शी नुहे कि सहजे श्रीकृष्ण देखुना आम जगन्नाथ बड़ सिंहार बेश केड़े सुंदर सिंगारी माने एमती सजेई दे थे से मूर्ति को से बेश केमी मानुचे केड़े लोभ होची हाँ जिते राति हो पचे आज पचे अनिद्रा रहा टी दीक्षित चंदन लगे टी बड़ सिंहार बेश देखीद सेमती बेश कर कृष्ण को से भाया बेश कर नगर भ्रमण में जी बोले बेश सर राजा मान देवता मान गोटे विधि अच्छे बेश सर दर्पण टे मुहर देखा हम आमर पिला मैंने भूली जाऊँच करूना बेश सर क्षण गोटे दर्पण से देखेदेक हम देख तुम्हें केमी दुशुच एटा विधि प्रत्येक श्रीमूर्तिर बेश विन्यास पर दर्पण से मुह देखा बेश देखा एटा शास्त्र विधि पूजार गोटे अंग जिते सेवक मैंने शेष से दर्पण देखले श्रीकृष्ण तुम्हें किमती सुंदर दृश्य देख निज रूप को देखीदे दर्पण से अह चमक पड़े निजे कृष्ण अपरिकलित पूर्व
कश्चमत्कारकारी भवति मम गरियान एष माधुर्य पूर। ओहो अपरिकल्पित पूर्वम मु पूर्वर के परिकल्पना मध्य करी नथिलि जे मु इणे सुंदर इणे मनोहर इणे मनोज्ञ इणे मधुर इणे रुचिज इणे आकर्षणीय इणे लोभनीय मो रूप इणे सुंदर निजे भगवान तटस्थ हो जाऊंगे निज रूप से कृष्ण माधुर्यर एक स्वाभाविक बल कृष्ण आदि नर नारी कराय विहोल नर नारी कथा झाड़ दिखु स्वयं कृष्ण कराय विहोल कृष्ण आदि नर नारी कराय विहोल जमी देखि पकड़े निज रूप अपरिकल्पित पूर्व कश्चमत्कार कारी एपरी चमत्कार मनोहर रूप मोर ये आकर्षणीय रूप ये सुंदर मनोहर रूप मोर मु आज पर्यंत तो कल्पना करी मुझे सुंदर बोली आह ए रूप को देखिले मोर लोभ हो भोग करी रूप को कल्पना करसग्राही हृदय ग्रहण करंतु निज रूप को देखी लोभ हो जाऊ सुंदर वस्तु टे देखिले सिना आपणार करदेव को मन हए सुंदर शिशु टे देखिले कोल को नवा को खुशी लगे टे आंशी देवा को मन हुए टे गेल करदेव को मन हुए सुंदर शिशु टे देखिले सुंदर फूल टे देखिले तोलिक हाथ में धरने को मन हए सुंदर पदार्थ टे देखिले उल्ट पाल्ट कर देखा मन हए अन्य वस्तु को निजकु निज भोग करने को लोभ आसी जाऊ कोटि ब्रह्मांडनाथ साक्षात परमेश्वर अपरिकल्पित पूर्वम कश्चमत्कार कारी भवति मम गरियान एष माधुर्य पूरा पूरा प्रचुर माधुर्य प्रचुर प्रचुर माधुरी रूपर झरी पड़ुचे अयमहमपि हंत प्रेक्ष जन लुब्ध चेता देखुले देखु मन हूँ लुब्ध चेता लुभ आसूच अंतर ए रूप को मुझे कमी भोग करती मो रूप को मुझे भोग करती मो सौंदर्य मो लावण्य को मुझे कमी भोग करती कि कथा तुम रूप तुम लावण्य तुम्हें भोग करमी संभव हम जनकर गोटे वस्तुर सौंदर्य को आउ गोटे प्राणी सिना भोग करे केड़े सुंदर बोली खाद्य को खादक ग्रहण करे दृश्य को दर्शक ग्रहण करे श्राव्य को श्रावक ग्रहण करे आ दृश्य को निजे दृश्य केमती ग्रहण कर खाद्य को खाद्य निजे केमती ग्रहण कर अद्भुत कथा ये हे पारे कृष्ण तन्मना हो पड़े हो पारे केमती हब कौन गोटे कौशल करवा ना मो रूप को मुमी भोग करी गोटे कौशल करवा ना भोग कर रास्ता खोजा एड़े लोभ आसी जाइए निज रूप जे निज सौंदर्य एड़े लोभ आसी जाइए निज रूप को केमती हेल्ले टे भोग कर चिंता कले बाट कौन अच्छे को बाटे भोग कर हाँ गोटे बाट देखाला मोर रूप को जी भोग करूची जो माने भोग करे रूपर भोगता ता भितर जी मु पशिजी मोर रूप को जी भोग करूची ता भितर जी मु पशिजी सी तो भोग कर रही मु भोग कर गोटे बाट मो रूप को किए भोग करवल मो भक्त मैंने भोग करवल मो भक्त मैंने भोग कर श्री जगन्नाथ अपूर्व रूप ही बस शह शह लोक देख जाटे जाऊंट कर्म तत्पर अच्छा रूप को किए भोग करम भक्त जे से कांथ को आउजिक खबू को आउजिक
प्राणे प्राणे पेट भर्तिक भोग करी से रूप को नयन भर्तिक भोग करी जाऊे से रूप को भक्त हले ना से बाटे जे भोग नौ से बाटे जे फूल गुंथुची से बाटे जे झाड़ू करुची जदि से भक्त टी तो भोग कर से बाटे मुंडिया दिए मारदे पड़ेगा हो हे आज गोटे बड़ दिन आज कहते पूरी न देखा जगन्नाथ को आसते तरबरिया मुंडियाटे मारद पलाऊ कि भोग करवा अलग निज रूप को निजे भोग करने भगवान रूप को भोग करे केवल भक्त भक्त छड़ा आउ किए भगवान रूप को तन्म होकर चाहे नहीं नानर अश्रु गड़े हृदय भितर को नहीं आलिंगन कर हृदय धरे नहीं से रूप को से प्रकार भक्त नहले कृष्ण चिंता कले जदि गोटे टाणुआ भक्त भितर मु पशिजी ताहले ता भितर रही सी जो मोर रूप सौंदर्य को भोग कर आकर्षण कर पान कर से रूपर रस पान कर तार भितर रही मु पान कर पकेब या छड़ा आ द्वितीय बाट नहीं मोर तो रूपर अंत नहीं मोर रूपर शोभा तो अनंत ए भक्त माने कि बिंदुए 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 पान कला बेलू तो मूर्छित धैर्य केते शक्ति केते अपार रूप सौंदर्य मोर ताकू कौन भक्त पूर्ण भाव पान कर जीव तत्व एतिक टिके शक्ति से केते पान करिवो टिके पीदे विहोल ही मूर्छित होगला चेता बुड़गला हत ज्ञान होगला केते समय पर तार ज्ञान फेर मुतर रहीक केते भोग करी एमती गोटे भक्त खोजी जे प्रचुर भाव में मोर सपान कर शक्ति तार अच्छी तारी भितर बस या चिंता कर खोजिले भक्त भक्त खोजु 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 पलैला मानव स्तर मर्त्यर जीवन तापर को उठिले देवलोक आउ टे अधिका से रस पान कर बड़ भक्त अच्छा उठिले साथी अवतीर्ण होता रामकृष्ण आदि अवतीर्ण साथी अवतीर्ण होता पार्षद मान को उठिले मुनि ऋषि मान को उठिले चतुशत नारद भृगु अंगिरा मरीचि प्रभृति मुनि ऋषिगण को उठिले उद्धव अक्रूर दारुक प्रभृतिगण को उठिले वसुदेव देवकी नंद यशोदा दशरथ कौशल्या कश्यप अदिति प्रभृति प्रचुर बात्सल्य रस से रूप पान कर भक्तगण ताक उठिले गोपीगण ताक उठिले श्रीराधिका ही पूर्ण मात्रे मोर माधुरी पान करुचे ये अनंत माधुरी पान करने से अनंत शक्तिमयी श्रीराधिका ही समर्था अन्य माने टिके टिके नांगु पाउचंती ये भक्तर श्रेणी आहुरी श्रेणी अच्छी आम सर्टकट गिरी कहले तापूर्व श्रेणी रही किए के परिमाण रे कृष्ण माधुरी भोग सबुतक माधुरी किए पी दूचे जड़े जड़े से गोटे लोक अच्छी जे सबुतक माधुरी ए माधुरीटा अनंत तो यार अंत अच्छी अनंत माधुरी की पान करने जार अनंत तृष्णा रही माधुरी अनंत सेपटे तृष्णा जदि अनंत है माधुरी पान करार लालसा जदि अनंत है तेज सब तक पान करदेव जिते माधुरी मोर पर बाहर आ तृष्णा को सब निट आउ पीबी तार तृप्ति केबे नहीं तार तृप्ति केबे नहीं सबुतक माधुरी मोर पान करवा लोक से जड़े अयमहमपिहंत प्रेक्ष जंगलुबुद्ध चेता सरस समुपभुक्त काम ए राधिकेव राधिका एव केवल जड़े
अतएव मुंद जी राधिका भितरे अंतः प्रविष्ट हो जाए, तारी भितरे प्रवेश करी जाए, तारी भितरे रुचि जाए, से जो रस माधुरी रूपच्छता मोर पान करिबो, ताकू मध्य ता भितरे रही मो माधुरी मो पान करिबार अवकाश लाभ करिवे। एथिपे बोली श्री चैतन्य अवतार हेले भगवान श्री कृष्ण, श्री चैतन्य भक्तावतार, भगवत अवतार भलिया दुसंदिनी अधिकांश लोक तांकु भगवत अवतार बोली माननंदिनी मानि पारंदिनी, एपरिक स्पष्ट भाव रे प्रह्लाद श्रीमद भागवत रे कहिदेले नृसिंहंकु जगमुनि देवच सावतारे लोकन विभावयसी हंसी जगत प्रतिपान धर्मं महापुरुष पासी जुगानुवृत्त छन्न कलौ जदत तत्रुजुगत छन्न कलौ जद भवत त्रिजुगत्थ स त्वं छन्न कलि कलि काल रे तुम्हें छन्न ही थाओ आच्छन्न ही जाई थाओ आच्छादित ही थाओ कहा द्वारा श्री राधाराणी द्वारा तुमको कृष्ण चैतन्य बोली कहती कलि काल रे तुम्हें निज रूप धरी अवतीर्ण हुआ ना छन्न ही आच्छादित ही कहा द्वारा आच्छादित श्री राधांग द्वारा आच्छादित ही अवतीर्ण हुआ श्रीकृष्ण चैतन्य महाप्रभु रसमाधरी कूठ पान कले हो कूठ कृष्ण को पाइले से माधुरी कूठ पाइले हे नीलाचल धाम रे हे दारु ब्रह्म मूर्ति हे नीलाद्री सुंदर को भोग करी कृष्ण माधुर्य पान कले कृष्णर सबुतक सौंदर्य एठी जमा तत्व जाणिया बड़ कठिन बड़ गहिर बड़ गहिर श्रीकृष्ण को चिपुड़ी देले जो रस बही जीव रस को चिपुड़ी देले जमी रस बही जा रसमय कृष्ण को चिपुड़ी देले जो रस बही जीव से रस को जदि आउ टिकी आम घनीभूत करदबा से हूँ श्री जगन्नाथ खाली कृष्ण नुह कृष्ण ठार आवेशी रसघन मूर्ति कृष्ण मूर्ति नुह कृष्ण रस घन मूर्ति बड़ जटिल तत्व बड़ गहिर तत्व जगन्नाथ तत्व खाली रसटा परा इतने आ कि मिशिनी कमला देह तार चोपा अच्छी तार बलकल अच्छी त्वचा अच्छी बीज अच्छी रस मध्य अच्छी आम चिपुड़ी कर खाऊ कि चिपुड़ा ही रस ग्लास थी तरह कि नहीं खाली रस खाली रसटा आउटा होण ही घनीभूत हो मझेरे मझेरे आम एक आलोचना करचे गुड़ा कठिन जिनस रस जगत को आम प्रवेश ना जहादृश जो कृष्ण मूर्ति यहाँ है तार स्वाभाविक मूर्ति ये सौंदर्य आम वर्णना कले ये हूँ कृष्ण स्वाभाविक सौंदर्य साधारण सौंदर्य कृष्ण मात्र रूपटा ये माधुरी ये लावण्य सब रही किंतु गोपांगना मान पाखे आसी जो पहुंची गले बलर रूपटा से बलर रूपटा अंतरित ही लुचिकी रही श्याम सुंदर कुंज कानन भितरे ब्रजांगना मान व्याकुल कंठ से विलाप करू थे हा कृष्ण दृश्यदान देखा दियो बोली कांदुले परिशेष मूर्छित हो पड़े ए अवस्था जत कृष्ण आसी जाइंग आविराशित सौरी से भितर प्रवेश करसांग आविराशित सौरी स्मयमान मुखाबुज पीतांबर धर स्रग्वी साक्षात मनमथ मनमथ किए मूर्ति रही साक्षात मनमथ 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 साक्षात मनमथ मनमथ कौन मनमथ
मदन कंदर्प समस्त मन को मंथी दवापाई से समर्थ बोली ताना मनमथ समस्त मन को मंथी दवापाई से समर्थ ए सामर्थ्य से कोठू पाइला हो भगवत शक्ति दे बरा ऐसी शक्ति दे ईश्वर जात ईश्वर शक्ति दा एमन मथ जगत रे जो मनमथर संधान आम पाऊचे मर्मे मर्मे अनुभव करूचे कि नारी कि पुरुष कि पशु कि पक्षी कीट कि पतंग कि वृक्ष कि लता कि तरु कि लता समस्ते जार वशीभूत जार कबल रु केही केबे उद्धार हेई पारि नाही से जिते बड़ लोक हो केवल भगवान छड़ा मनमथर ताड़नारु प्रचंड प्रभाव रु किए उद्धार है कि उद्धार है ना कि उद्धार है ना हे पारे ना हाँ से व्यक्ति उद्धार पाई जाई पारे मनमथर प्रचंड प्रभाव रु से निज को रक्षा करी पारे जे नित्य दुई हस्तरे सुदृढ़ भाव गुरु गोविंद पद धारण करी हे गुरु रक्षा करो हे गोविंद रक्षा करो एतिके मात्र जार मंत्र आउ किछि चिंता करे ना ई गोटे जिनिष हे चिंता करे मु केमिति रक्षा पाइबे श्योबा गुरु गोविंदर शक्ति ने रक्षा पाइबे से निजे रक्षा पाइपारे ना ताकु गुरु गोविंद रक्षा करंती बड़ बड़ मुनि ऋषि केते थर ई श्लोकटी आम आलोचना करछे परा विश्वामित्र परा सरोदि मुनय जिश्चाम्बु पर्णासना कंचा पत्र खाऊनुथिले फल मिठा मिठा फल कथा छाड़ मिठा मिठा मूल कथा छाड़ अरण्यर सुंदर सुंदर अंकुर कथा छाड़ नड़िया गजा ताल गजा प्रभृति अन्यान्य मंजिर अंकुर कथा छाड़ अरण्य भोजन आउ भल भल खाद्य छाड़ मधु प्रभृति अरण्य महु प्रभृति मिलुचे से खाद्य छाड़ कौन खाइबे कंचा पतर दिटा चोबू नथिले डरिकरी मनमथ को कंचा पतर मध्य खाउ नथिले कंचा पतर खाइले देह तेजियान हेइजिव जदि मनमथ पराभव पाइबाटी भजन पथरु शिथिल होइ पड़िबो भजन स्खलित होइ पड़िबा भजन पथरु नाई नाई कंचा पतर खाइबानी तेज अच्छी ता देहरे कंकाल सार शरीर चर्म मात्र आच्छादन सिरा पर सिरा फुटिकरी दुसुची एतिके कष्ट मथ खाउथले पत्रुटे खाई दू नथिले मनमथ को डरिकरी विश्वामित्र पराशरोदि मुनय जेच अम्बु पर्ण असनाहा झरणार पानी टिके पीबे गछरु खसी पड़ा सुखिला बतर जोड़े चोबेबे सुखिला बतर तेज ना निस्तेज खाली जठर टाक बचे निश्वास जास करने को शक्ति दरकार से टे अधिका हेले कंदर्प आक्रमण कर सिद्धांत से मैंने टे अधिका हेले मनमथ आक्रमण कर सुनिश्चित विश्वामित्र परा सरोदि मनय जेश्चाम्बु पर्णासना तेपी से माने मध्य अम्बुपर्ण असना कंकाल सार शरीर चर्माच्छादन मात्र शिराल कोठारगत चक्षु कथा कहिवार शक्ति नहीं केवल निश्वास टी जास करुची मन कृष्ण पदारविंद स्मरण करुची हिसाब से जीवन जापन करंडा मनमथ एम छाड़ी विश्वामित्र परा सरोदि मुनय जी चम्बु पर्णासना
ଏହି ସ୍ତ୍ରୀ ମୁଖ ପଙ୍କଜମ ସୁଲଳିତମ ଦୃଷ୍ଟି ହେବ ମୋହଙ୍ଗତା, ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ସମୟ ସମୟ ମୋହ ପ୍ରାପ୍ତ ହୋଇଯାଇଛନ୍ତି। ବେଦଗର୍ଭ ବ୍ରହ୍ମା ଲୋକେ କହନ୍ତି ଜ୍ଞାନ ବଳରେ ହେଇଯିବ, ପ୍ରଚୁର ଜ୍ଞାନ ହେଲେ ଜ୍ଞାନ ବଳରେ ତାକୁ ଅତିକ୍ରମ କରିହେବ ମନମଥକୁ। ବେଦଗର୍ଭ ବ୍ରହ୍ମା, ବ୍ରହ୍ମା ବିଭାରେ ସୁର ସଭା ମଧ୍ୟରେ ହରିଲା ବାରର ମଣି। ମେନକାଙ୍କ ନୃତ୍ୟ ଦେଖି ବ୍ରହ୍ମା ଆସନରୁ ଉଠି ପଡ଼ିଲେ କୋଳାଗ୍ରତ କରିବା ପାଇଁ ମେନକାଙ୍କୁ। ବ୍ରହ୍ମା ଆଉ କାହା କଥା କହିବା, ଏପରି ଯେଉଁ ମନ୍ମଥ, ଏପରି ଯେଉଁ ମନ୍ମଥ ଜଗତକୁ କାବୁ କରି ରଖିଛି, ଶୁଣନ୍ତୁ ଏତିକି ଶକ୍ତିଶାଳୀ ମନ୍ମଥ ଏଇଟା କିନ୍ତୁ ପ୍ରାକୃତ ମନ୍ମଥ, ଏଟା ଅପ୍ରାକୃତ ମନ୍ମଥ ନୁହଁ। ଏଇଟାର କେତେ ବଳ, ଏଟା ପ୍ରାକୃତ ମନ୍ମଥ, ଏ ଜାଗତିକ ମନ୍ମଥ ଏଇଟା ପ୍ରକୃତ ମନ୍ମଥର ଛାଇ, ଛାୟାଟାର ଏତିକି କ୍ରିୟା। ଛାଇ କ'ଣ କମ୍ କାମ କରେ କି? ଅରଣ୍ୟ ଭିତରେ ମାଙ୍କଡ଼ମାନେ ସବୁ ଗଛ ଉପରେ ଶୋଇଥାନ୍ତି, ପୂର୍ଣ୍ଣମୀ ଚନ୍ଦ୍ରପକ୍ଷ ରାତ୍ରି ଗଛ ଅଗରେ ହଜାର ହଜାର ମାଙ୍କଡ଼ ରହିଛନ୍ତି, ଡାଳରେ ସବୁ କାମୁଡ଼ିକିରି ଧରିଛନ୍ତି। ବଣ ଭିତରେ ରହିବା ମାଙ୍କଡ଼ ଦଳ ତ କିଛି ଅଳ୍ପ ନୁହନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କର ଚିରଶତ୍ରୁ ବ୍ୟାଘ୍ର। କାହିଁକି ବ୍ୟାଘ୍ର ଚିରଶତ୍ରୁ? ବାଘ ଦେଖିଦେଲେ ମାଙ୍କଡ଼ମାନେ ଏମିତି ଖା ଖା କରି ସେ ବଣ ଭିତରେ ପାଟି କରିବେ ଯେ ସେ ଆଠ ଦଶ ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆଉ ସେ ଖାଇବାକୁ ପାଇବନି, ସବୁ ତ ଜୀବଜନ୍ତୁ ପଳେଇବେ ଆଉ ମାଙ୍କଡ଼ମାନଙ୍କ ଖେକାରରୁ ଜାଣିପକେଇବେ ଆରେ ବାଘ କହିଛି ଅରଣ୍ୟରେ ଅଛି ବୋଲି, ଯାହାର ତାର ଜୀବନ ନେଇ ପଳେଇବେ, ଖାଇବାକୁ ପାଏନି ଆଉ। ସେଥିପାଇଁ ତାର ଭାରି ରାଗ ଏ ମାଙ୍କଡ଼ମାନଙ୍କ ଉପରେ, କାହାର? ବାଘର। ତାକୁ ଦେଖିଦେଲେ ମାଙ୍କଡ଼, ଦେଖିଦେଲେ ବାଘ ଲୁଚିବ ଯେ ମତେ ଯଦି ଦେଖିଦେବେ ମାନେ ଆଉ ମୋତେ ଖୁଆଇ ପିଆଇ ଦେବେନି, ଖା ଖା କରି ଗଛ ଘରେ ଦୌଡ଼ା ଦୌଡ଼ି କରି ସବୁ ଜନ୍ତୁମାନଙ୍କୁ ଭଗେଇ ଦେବେ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ କହିଲେ ବାଘ ଆସିଛି ଲୁଚି ପଡ଼ ଏ ଭାବ ଆଉ କଣ। ସେ କଣ କଲା, ଦିନେ ଗୋଟେ ଗଛ ଚନ୍ଦ୍ରପକ୍ଷଟା ଗୋଟେ ବିରାଟ ଗଛରେ ହଜାର ହଜାର ମାଙ୍କଡ଼ ବସିଛନ୍ତି କାମୁଡ଼ି କରି, ଆଜି ତମର ପ୍ରତିଶୋଧ ନେବି ବୋଲି ସେ ଗଛ ମୂଳେ ଯାଇ ବସିଲା। ମାଙ୍କଡ଼ ମାନେ ଦେଖି ପଡ଼ିଲେ ବାଘ ବସିଛି, ରାତି ତାରେ ସେ କୁଆଡ଼େ ଯାଇପାରିବେନି, ତାକୁ ଦୁଷିବନି, ଆମେ କେଉଁ ରାତିରେ କୁଆଡ଼େ ଦୌଡ଼ାଦୌଡ଼ି କରିପାରିବା କି? ତ ସେ ଯୋଉ ଗଛର ଛାଇ ପଡ଼ିଛି ଯୋଉଠି ମାଙ୍କଡ଼ ମାନେ ବସିଛନ୍ତି ତାର ଛାଇଟା ପଡ଼ିଛି ତ ଚନ୍ଦ୍ରାଲୋକରେ, ତାର ଚାରିପଟେ ବୁଲୁଛି, ତାର ଚାରିପଟେ ଲାଞ୍ଜ ବାଡ଼ଉଛି, ହଁ ହଁ ହଉଛି, ସେ ଛାଇଟାକୁ ଚାହୁଁଛି, ଛାଇଟାକୁ ଚାହୁଁଛି, ଗଛ ଉପରକୁ ନୁହଁ। ମାଙ୍କଡ଼ ମାନେ ଉପରେ ବସିକି ଭୟ ତ ଭୟରେ ବିହଳିତ ହୋଇ ସେମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଆମକୁ ଚାହୁଁଛି, ଆମକୁ ହାତ ବଢ଼ଉଛି, ଆମକୁ ଧରି ପକେଇବ। ଏହି ପ୍ରକାର ଦଶ ପନ୍ଦର ମିନିଟ ବୁଲି ସାରିଲା ପରେ ଯେତେବେଳେ ସେମାନେ ଅତ୍ୟନ୍ତ ବିହଳିତ ହୋଇଯିବେ, ତାଙ୍କର ମସ୍ତିଷ୍କ ଆଉ କାମ କରିବନି ଭୟରେ, ହାଁ କି ସେ ଛାଇ ଉପରକୁ ଡେଇଁ ପଡ଼ିବ, ଯେମିତି ଡେଇଁ ପଡ଼ିବ ଦଶ ପଚାଶ ଶହେ ଦଶ ଖଣ୍ଡେ ମାଙ୍କଡ଼ ଖସି ପଡ଼ିବ, ତେଣୁ ଆମ ଭିତରକୁ ପଶିଗଲା ଆଉ ଏବଂ ତାକୁ ମାରିବ, ବ୍ୟାଘ୍ର ଛାଇଟାକୁ ଡେଇଁ ପଡ଼ିବ। ଛାୟାର ପ୍ରଭାବ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଗଛ ଛାଇରେ ଯୋଉଠି ମାଙ୍କଡ଼ମାନଙ୍କର ଛାୟା ପଡ଼ିଛି ତା ଉପରକୁ କେତେବେଳେ ବାଘ ଲମ୍ଫ ଦେଲା, ଗଛ ଅଗରୁ ଖୋଲି ପଡ଼ିଲେ ମାଙ୍କଡ଼ମାନେ ଆମ ଭିତରେ ବସିଗଲା ବୋଲି। ଛାୟାର ଏତିକି ପ୍ରଭାବ, ଠିକ ସେଇଭଳିଆ ସମୟ ବେଶୀ ହେଇଗଲାଣି କି, ଠିକ ସେଇଭଳିଆ ଆମେ ଯୋଉ ମନ୍ମଥତାର କଥା ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆଲୋଚନା କଲେ ଏଇଟା ଛାଇଟା, ଏଇଟା ପ୍ରାକୃତ ମନ୍ମଥ, ଛାଇଟାର ଏତିକି ପ୍ରଭାବ ମୁନି ଋଷି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କାବୁ କରିଦଉଛି, ଏଇଟା ପ୍ରାକୃତ ମନ୍ମଥ। ଆଉ ଅଛି ପ୍ରକୃତ ମନ୍ମଥ, ପ୍ରକୃତ ମନ୍ମଥ କିଏ ଆପଣମାନଙ୍କ ଭିତରୁ କିଏ କହିପାରିବେ? ପ୍ରକୃତ ମନ୍ମଥ କିଏ? ବଳରାମଙ୍କ ଭାଇ କୃଷ୍ଣ, କୃଷ୍ଣଙ୍କ ପୁଅ ପ୍ରଦ୍ୟୁମ୍ନ, ପ୍ରଦ୍ୟୁମ୍ନର ପୁଅ ଅନିରୁଦ୍ଧ ହେଉଛି ଅପ୍ରାକୃତ ମଦନ, ବୁଝିଲେ? ଅନିରୁଦ୍ଧ ହେଉଛନ୍ତି ଅପ୍ରାକୃତ ମଦନ, ଚତୁର୍ବ୍ରୁହ ନାହିଁ। ନମସ୍ତେ ବାସୁଦେବାୟ ନମଃ ଶଙ୍କର ସଣାୟ ଚ ପ୍ରଦ୍ୟୁମ୍ନାୟ ନିରୁଦ୍ଧାୟ
ଚତୁର୍ ବିଭାୟତି ନମଃ କେତେ ଆଲୋଚନା କରିଛି ସେଟା ପଳେଇଲାଣି ସିନା ସପ୍ତମ ଷଷ୍ଠ ସପ୍ତମ ଅଷ୍ଟମ ସ୍କନ୍ଧ ମାନଙ୍କରେ ସବୁ ପଳେଇଛି ଚତୁର୍ବ୍ୟୁହ ଏ ଯେ ଚତୁର୍ବ୍ୟୁହ ବାସୁଦେବ ସଂକର୍ଷଣ ପ୍ରଦ୍ୟୁମ୍ନ ଅନିରୁଦ୍ଧ ଭଗବତ ତତ୍ତ୍ୱ ଶନିଗ୍ରହର ଚତୁଃସ୍ପର୍ଶରେ ତିନୋଟି ବଳୟ ରହିଛି ବଳୟ ଗୁଡାକ ମଧ୍ୟ ଶନିର ଅଂଶ ବିଶେଷ ଜ୍ୟୋତିର୍ବିଶେଷ ନାଇଁ କି ଶନି ମହାଗ୍ରହ ଚାରିପଟେ ତିନିଟା ବଳୟ ନାଇଁ କି ହେଲେ ବାସୁଦେବଙ୍କ ଚାରିପଟେ ତାଙ୍କରି ଶକ୍ତିର ଯେଉଁ ତିନିଟା ବଳୟ ରହିଛି ସଂକର୍ଷଣ ପ୍ରଦ୍ୟୁମ୍ନ ଅନିରୁଦ୍ଧ ନାଇଁ କି ମନେ ପକାନ୍ତ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଜାମ୍ବବତୀ ନାମକ ପତ୍ନୀର ଗର୍ଭରୁ ଜାତ ହୋଇଥିବା ପୁତ୍ର ପ୍ରଦ୍ୟୁମ୍ନ ଜାମ୍ବବତୀଙ୍କ ଗର୍ଭଜାତ ଏ ଜାମ୍ବବତୀ କିଏ ଭଲ୍ଲୁକ କନ୍ୟା ଜାମ୍ବବଙ୍କର ପାଳିତା ମାନବୀ କନ୍ୟା ତାଙ୍କ ନାଁ ଜାମ୍ବବତୀ ପ୍ରଦ୍ୟୁମ୍ନ ପ୍ରଦ୍ୟୁମ୍ନ କାହାଙ୍କୁ ବିବାହ କରିଥିଲେ ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କର ଭାଇକି ଆଉ କେତେକ କହନ୍ତି ଆଉ କେତେକ ଶାସ୍ତ୍ରରେ ଅଛି ଜାମ୍ବବତୀ ନନ୍ଦନ ଆଉ କେତେକ କହନ୍ତି ନାଇଁ ଭୁଲ କହିଲି ଶାମ୍ବ ହେଉଛନ୍ତି ଜାମ୍ବବତୀଙ୍କ ନନ୍ଦନ ପ୍ରଦ୍ୟୁମ୍ନ ହେଉଛନ୍ତି ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କ ପୁତ୍ର ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କ ପୁତ୍ର ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କ ଭାଇ ରୁକ୍ମର କନ୍ୟାକୁ ମାତୃଳ କନ୍ୟାକୁ ବିବାହ କରିଥିଲେ କିଏ ସେ ପ୍ରଦ୍ୟୁମ୍ନ ଯେଉଁଦିନ ପିଲାଟି ଜନ୍ମ ହେଲା ସେଦିନ ଚୋରି ହେଇଗଲା କୃଷ୍ଣ ଭଳିଆ ଲୋକ ଥାଉ ଥାଉ ସେ ବୋହୁଟି ଯେଉଁ କାନ୍ଦିଲା ଏ ଶ୍ୱଶୁର ଯେତେ ବୁଝେଇଲେ କଣ କରିବା ଲୋ ମା କପାଳରେ ଯାହା ଅଛି ପିଲାଟି ତ କୁଆଡେ ପଳେଇଲା ମୁଁ କଣ କରିବି ବୁଢା ଲୋକ କୁଆଡେ ଯିବି କଣ କରିବି ତୋ ସ୍ୱାମୀକି କହ ଖୋଜିବ ଯାଇକିରି କିଏ ସେ କୃଷ୍ଣ ବୁଝଉଛନ୍ତି ଶ୍ୱଶୁର ବୋହୁକୁ ତା ଲୀଳା ଏଇ ଭଳିଆ ସେ କନ୍ୟା ଯାଇ ବହୁତ ଘଟଣା ସେ କଥା ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବାନି ତାକୁ ସମ୍ବାରାସୁର ନେଇଥିଲା କେତେ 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 ଘଟଣା ହେଇ ତ ଯେଉଁ ଅପ୍ରାକୃତ ମନ୍ମଥ ଭସ୍ମୀଭୂତ ହୋଇଥିଲା ଶିବଙ୍କ ନୟନ ଅଗ୍ନିରେ ସିଏ ଦେହ ଲାଭ କଲା ଭଗବାନଙ୍କର ଅମୃତତ୍ଵ ଲାଭ କରି କୃଷ୍ଣ ଅବତାରରେ ସେଇ ହେଉଛି ଅନିରୁଦ୍ଧ ସେଇ ହେଉଛି ପ୍ରକୃତ କନ୍ଦର୍ପ ପ୍ରଦ୍ୟୁମ୍ନଙ୍କର ପୁତ୍ର ପ୍ରକୃତ କନ୍ଦର୍ପ ଇଏ ହେଉଛି ମନ୍ମଥ ଅପ୍ରାକୃତ ମନ୍ମଥ ୟା କାର୍ଯ୍ୟ କଣ ୟା କାର୍ଯ୍ୟ ହେଉଛି ଭଗବାନଙ୍କର ଲୀଳା ସମ୍ପାଦନ କରିବା ଯେଉଁ ଭାବ ଗୁଡାକ ଗୋପାଙ୍ଗନାମାନଙ୍କ ଭିତରୁ ବାହାରୁଛି ଯେଉଁ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ଭିତରୁ ଗୋପାଙ୍ଗନାଙ୍କ ପ୍ରତି ଯେଉଁ ଭାବ ବାହାରୁଛି ଭକତା ଓ ଭଗବାନଙ୍କ ଭିତରେ ଯେଉଁ ପ୍ରଣୟ ଯେଉଁ ପ୍ରୀତି ସେଟା ସେ ସେଇଟା ସମ୍ପାଦନ କରେ ଏ କୁଚିତ କାର୍ଯ୍ୟ ଗୁଡାକ ନୁହଁ ଜଗତର ଏ ଜାଗତିକ ତାର ଛାୟାଟା ଯେମିତି ଭଗବାନଙ୍କର ଛାୟାଟା ମାୟା ସେମିତି ଅପ୍ରାକୃତ ମନ୍ମଥର ଛାୟାଟା ହେଉଛି ମାୟା ଅପ୍ରାକୃତ ମନ୍ମଥ କେତେ ଶକ୍ତିଶାଳୀ ହେଇଥିବ ଛାୟାଟା ଯଦି ଏତିକି ଶକ୍ତିଶାଳୀ ଆମେ ଯାହା ଆଲୋଚନା କଲେ ଛାୟାଟା ଯଦି ଏତିକି ଶକ୍ତିଶାଳୀ ମୂଳ ଜିନିଷଟା କେତେ ଶକ୍ତିଶାଳୀ ହେଇଥିବ ସେ ମୂଳ ଜିନିଷ ଅପ୍ରାକୃତ ମନ୍ମଥ ତାକୁ ମଧ୍ୟ ମନ୍ଥି ଦେଲା ଭଳିଆ ରୂପ ଧରିକିରି ଆସିଛନ୍ତି କୃଷ୍ଣ ସେଭିଆଦି ଯଦି ଦେଖିଦେବ ତଟସ୍ଥ ହେଇଯିବ ଛାନିଆ ହେଇଯିବ ନିଜ ବିମୋହିତ ହେଇଯିବ ନିଜ ଲୋଭ କରିବ ମୁଁ ହେଲେ ଗୋପୀଟିଏ ହେଇକିରି ରୂପକୁ ଆସ୍ୱାଦନ କରନ୍ତି କି କେ ମନ୍ମଥ ଅପ୍ରାକୃତ ମନ୍ମଥ ଅପ୍ରାକୃତ ମନ୍ମଥ ଯଦି ଏ ରୂପକୁ ଦେଖି ପକାନ୍ତା ଯୋଉ ରୂପରେ ଆଜି କୃଷ୍ଣ ଆସୁଛନ୍ତି ଗୋପାଙ୍ଗନ ମାନଙ୍କ ନିକଟକୁ ପିଲାଦିନଠୁ ସବୁବେଳେ ତ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ରୂପ ଅପୂର୍ବ ମନୋହର ମଧୁର କିନ୍ତୁ ଆଜି ଗୋପୀମାନଙ୍କ ନିକଟକୁ ଯୋଉ ରୂପରେ ସେ ଆସୁଛନ୍ତି ସେ ରୂପଟା ତାଙ୍କର ସମସ୍ତ ରୂପ ଅପେକ୍ଷା ଏତିକି ମାଧୁରୀ ଏତିକି ଲାବଣ୍ୟତା ଭିତରେ ଭର୍ତ୍ତି ହେଇଛି ଯେ ମୂଳ ଅପ୍ରାକୃତ ମନ୍ମଥ ଯଦି ରୂପକୁ ଦେଖିଦିଅନ୍ତା ବୋଇଲେ ଲୋଭ କରନ୍ତା ଅନ୍ୟମାନେ ଯେମିତି ତପସ୍ୟା କରିକରି ପାଇଲେ ମୁଁ ମଧ୍ୟ ସେମିତି ତପସ୍ୟା କରିକରି ଏ ରୂପକୁ ଭୋଗ କରିବି କିଏ ସେ ସ୍ୱୟଂ ମନ୍ମଥ ସାକ୍ଷାତ ମନ୍ମଥ ମନ୍ମଥ ଇଏ ହେଉଛି ତାର ପ୍ରକୃତ ତାତ୍ପର୍ଯ୍ୟ
तासं आविराशित शौरी स्मयमान मुखाम्बुज एतांबरधर स्रग्वी साक्षात मनमथ मनमथ। ए मूर्ति रे ब्रजांगना मानक निकट रे आसी भगवान श्री कृष्ण प्रवेश कले। जेमती पहुंची गले ए मनोहर मूर्ति रे ब्रजांगना मानकर अवस्था कौन हला तापर से कौन कले आसंता काली आलोचना करवा। एति भागवत विश्राम करते।